गाइस, तो आज हम लोगों ने न्यू पैनासोनिक खरीदा है हमारा वॉशिंग मशीन। तो चलिए आपको दिखाते हैं। तो देखिए गाइस, ये हमारा नया मेहमान आया है। पैनासोनिक का हमारा वॉशिंग मशीन है। ये भैया इसे हमें सिखाने के लिए आए हैं आज की किस तरह से हम कपड़े वॉश करेंगे। एक्चुअल में बहुत बड़ी भूल हो गई। भूल नहीं कह सकते, हमारा प्लम्बर भैया नहीं आए तो हमने यहाँ कनेक्शन नहीं दिया है। अब ये हमें हाथ से पानी डाल के दिखाएंगे कि किस तरह से ये वॉश होगा। ओके, इसका ज़रूरत नहीं है। जो आएगा ना नल, वो ऑलरेडी वो इसमें फिटिंग हो जाता है। तो हम वो हार्डवेयर वाले से कह के आपको कह दीजिए हमको वॉशिंग मशीन का नल चाहिए, वो दे देगा। तो इसको खोल के टी लगा के ये नल इधर और ये नल इधर सामने लगा के इसको ऐसे प्रेस करके बैठा देना। एक मिनट, पावर सप्लाई ऑन कर रहा हूँ। पावर ऑन का, प्रोग्राम का, वाटर लेवल का, और ये स्टार्ट और स्टॉप का, स्टार्ट और पॉज का। ठीक है, तो अभी मैंने पावर सप्लाई यहाँ से ऑन कर दिया। आपको पावर सप्लाई ऑन करने के बाद सीधे मशीन को पावर सप्लाई देंगे। ये 45 मिनट ये इसका ड्यूरेशन है वॉशिंग का। ये आपने पावर सप्लाई दे दिया, इसको ऑन कर दिया, पूरे मशीन में सप्लाई आ गई। अब यहाँ से आपको दूसरा प्रोग्राम सेट करना है। ये आपको प्रोग्राम है, कितना नंबर तक है? 12 नंबर तक। 1 नंबर मतलब ये नॉर्मल, 2 नंबर क्विक, 3 नंबर डेलिकेट, ऐसे करके सारे कपड़ों के हाँ जो जिस तरह से कपड़े होंगे उस तरह से जी। और ये 12 नंबर तक, 12 नंबर है स्पिन ओनली। स्पिन ओनली का मतलब ये है कि आपको कहीं जाना है, ऑफिस में जाना है, बहुत जल्दी है, आपने बाहर कपड़े धुल के इसमें डाल के स्पिन कर दी, वो सूख जाएगा। ये अगर इसमें डाल के आप मतलब झुरवाती हैं तो कितना टाइम लगेगा? 45 मिनट। 45। हाँ, तो वो ये सिर्फ मतलब सुखाने के लिए है। तो 12 नंबर करके स्टार्ट कर देंगे, सुखाना शुरू कर देगा। ये आपका है वाटर लेवल। जैसे आपको थोड़ा कपड़े है, पानी कम ही डालना है, तो इसमें वाटर लेवल सेट कर दीजिए। 1 से 10 तक है। 10 का मतलब एकदम फुल, 5 का मतलब हाफ आएगा, 3 2 मतलब ऐसे डिवाइड कर लीजिए 10 से। अच्छा, ठीक है। और यहाँ से स्टार्ट कर दीजिए। तो अभी मैं नॉर्मल पे करके स्टार्ट कर रहा हूँ। नॉर्मल पे मतलब 1 पे करके। ठीक है, और पानी डालेंगे अभी? हाँ, पानी डालना पड़ेगा। जब तक पानी नहीं डालेंगे तब तक स्टार्ट नहीं होगा। हाँ, स्टार्ट नहीं होगा। इसको भी हम 1 नंबर पे करते हैं। 1 नंबर का मतलब है थोड़ा ही पानी में चालू हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से स्टॉप करते, पावर बंद करते। बैक क्यों जा रहा है? नहीं, अभी पानी डालेंगे तो हो जाएगा। नॉर्मल पे किया। नॉर्मल पे आप सभी कपड़े धुल सकते हैं। हाँ, जैसे कभी कंबल डाल दो उसमें, और भी कपड़े डाल दो। जैसे ब्लैंकेट डालने के लिए आपको अगर सिर्फ ब्लैंकेट डालती हैं तो बेड शीट, ब्लैंकेट के लिए नॉर्मल, जैसे अलग अलग कपड़े डालती है तो इसमें सेट करेंगे। नॉर्मल पे करते हैं तो कोई भी कपड़ा चलेगा। ठीक है, प्रोग्राम सेट कर दिए। यहाँ से 1 2 3 4 5 6 7 मैं नॉर्मल पे करता हूँ 1 पे। अच्छा, इसमें ये नंबर याद रखना पड़ेगा। हाँ नहीं, ऑन कर, ये जितने नंबर है ना वो बराबर। 1 पे तो 1 दबाया, 2 का तो 2। हाँ, और ये वाटर लेवल 1 पे मैंने डाला। ठीक है, अब 2 पे भी डाल सकते हैं और यहाँ से चालू कर दीजिए। अभी मोटर चालू हुआ पानी लेने के लिए, ऊपर से भी पानी लेता है। अच्छा, जब ये पाइप लगेगा ना तो पानी ऊपर से आएगा। और ये जब पाइप लग जाएगा तब तो कुछ करने की जरूरत नहीं ना हमको? कुछ तो भी नहीं करेंगे तो वो ऑटोमेटिक पानी ले लेगा। आप जितना यहाँ पे सेट करेंगे ना, जैसे 5 पे की तो हाफ टब वो ले लेगा। हाफ टब लेने के बाद ऑटोमेटिक वहाँ से बंद कर देगा। मतलब कपड़े के हिसाब से ही पानी का मैनेज होगा, मैनेजमेंट। अब इसको ये ड्रेन करना और नहीं, आपको कुछ नहीं करना है। नहीं, ये हटा देंगे ना तो ये निकाल देगा ना पानी। अब हाँ, ये निकालेंगे ना। कहाँ पे? एक सेकंड, यहीं पे गिरा देगा। उधर पे हाँ, कीजिए करके। और यहाँ पे स्पिन पे लगाइए। स्पिन मतलब सुखाने के लिए इसको क्या चाहिए? जल्दी से पानी बाहर करेगा, कपड़े को सुखाएगा। यहाँ से सीधे स्पिन पे करते हैं। एक्सेस कर रहा है।
12 पे कर देंगे तुरंत पानी बाहर आ जाएगा। 12 पे करके स्टार्ट कर देंगे। हाँ, ये प्रोग्राम सेट करके स्टार्ट कर देना। है ना रानू? यहाँ शाइनू, यहाँ पे ऐसे रखो सोना, और एक बार फिर से उनको पूरा जो बोला था ना दोबारा से समझाएंगे वो। ये मैंने रोक दिया है पानी गिरना, ठीक है। हाँ हाँ। ठीक है, पहले पावर ऑन करेंगे स्विच से, उसके बाद ये मशीन का पावर ऑन करेंगे, प्रोग्राम सेट करेंगे। यहाँ पे 10 तक डिजिट दिया हुआ है। 200 पे आपको जो चाहिए, ज़्यादातर आपको यूज़ करना है नॉर्मल पे लगभग सभी कपड़े धुलता है, सुखाता है और ड्रेन भी करता है, सब कुछ करता है। वाटर लेवल जिस हिसाब से आप कपड़े डाल रही हैं उस हिसाब से आपको पानी डालना है, उसके बाद स्टार्ट कर देना है।